Okay, after this there will be an online class test. Okay, I will send a Google form, and in that particular test you will get the questions which will come in exam, I mean pattern. Don't think ki wahi questions exam mein aayega. Okay, you will get to know the types of questions. Okay, so first you need to solve these 5 questions, do as directed. Okay, so those who have done, very nice, congratulations. You just wait for the right answer, and those who have not done, do it now. And I know the percentage of not done students is very less, more number of students have not done. Okay, so right now I can see 22 participants, which is not very good strength. So those who joined late and those who could not attend the yesterday's class, well, once again there is opportunity for you, so just complete it as soon as possible. Then I will share the answers, what will be the appropriate answer of these questions. Okay, so that you can get the idea of direct speech and indirect speech. Okay, and periodic test 2 reported speech is there. Okay, and before ending the class, of course today I will tell you orally the syllabus for periodic test 2. Okay, and of course the marking scheme. However, you are going to get very soon, though I would like to tell you, because I think you want to know the syllabus. Okay, just do one thing now. You need to turn on dash, fill in the blanks. Good, very good. क्या बात है, सब होशियार स्टूडेंट है. हाँ, 2 बच्चे दिखे हमको, 3 बच्चे दिखे. चलो, हाँ लिख रहे हो, आंसर लिख रहे हो बेटा? प्रियांश जैन, काव्या, ठीक है. ओके, बाकी लोग, हरित, साक्षी, हरित का तो आ गया था आंसर. साक्षी, तन्मय, राघव, तेजस्वत, मानवी कोठारी. मानवी का डीपी तो देखो कौन है, रो रही है. उसके बाद लब्धि, भूमि, राज, भाविक. कैमरा है ना बेटा? आई नो यू हैव द वेब कैम. यस, नाउ यू आर विजिबल. वेल, सो इफ यू फाइंड एनी प्रॉब्लम इन सॉल्विंग द क्वेश्चन, यू कैन आस्क. You can ask your English teacher, not me. Don't ask me. Ask your English teacher. Okay. I hope he will solve your problem. Yes. What about Tushar, Bhumika, Gaurab, Molly, Kushil, Bhavya, Rishabh, Kalp? You are not visible, my dears. Yes, Bhumi. बन रहा है बेटा, भूमि कोचर. यस सर, सॉल्विंग. ओके, गुड, कीप इट अप. गौरव जैन, तुम्हारा नोट्स मिल गया, वेरी गुड. यस सर. कंप्यूटर को भी भेजे हो क्या? मैं पूरा तो नहीं देख पाया. यस सर, सर्वस इंग्लिश का 3-4 चैप्टर बचा है. ओके, ठीक है, उसको भी कर दो जितना जल्दी हो सके, है ना? यस सर. ओके, और फ्रॉम मधु जैन आई हैव गॉट ईमेल. हु इज दैट? इज इट स्नेहा? आई होप सो. मधु जैन द ईमेल आईडी. ओके,
I have got notes from few students in my email ID and as well as in my WhatsApp number. Pretty good, very nice. You are doing good, but I need notes from everyone actually. ठीक है, भाविक बेटा कहाँ ध्यान है? Yes sir. लिख लिए बेटा, आंसर लिख लिए? Yes sir, I am typing. Okay. Good. Priyansh, Priyansh Jain, done. Sir, 3 are left. Nice. Okay. No problem. Kavya, I think, बन रहा है. Kavya Jain. Yes, sir. Okay. So this is a good advice from me. Don't try to get the answer from internet, because I don't think you will get the same kind of sentences in internet if you search in an internet. Okay. Just use your brain. Of course, you will be able to solve it. Not a big deal. ये तो बेसिक क्वेश्चंस है, ठीक है. एडवांस में तो अभी खत्म, हाँ अभी हम लोग आए नहीं है. ओके, सो व्हेनेवर यू कंप्लीट योर आंसर्स प्लीज इन्फॉर्म मी, और यू कैन से नोटिफाई मी एज आई गेट द नोटिफिकेशन फ्रॉम योर एंड. आई विल शो यू द आंसर्स, एप्रोप्रिएट आंसर्स. And then there will be one link from my side, Google form link. There will be 5 questions, MCQ based, and that type of questions you will get in exam. So it will be a good practice for you. Okay. The screen is visible to you all? Yes, sir. Okay. Five questions, and I must restrict the time, but okay. चलो ठीक है, कोई बात नहीं. टेक योर टाइम सर. लास्ट क्वेश्चन को डायरेक्ट करना है या इनडायरेक्ट करना है? ओके, लास्ट देखो, जब इनवर्टेड कॉमा है दैट मींस इट इज डायरेक्ट. ठीक है, आपको इसको इनडायरेक्ट करना है. ठीक है, so I hope maximum number of questions are done. Now we will check our answers. Self-evaluation we will do. So you can send me a message if you have done, just like done so like this.
Okay, I hope you are still writing the answer. And see, reported speech, active passive voice, preposition, subject verb agreement, you know, all will be useful for you in your future life also. ठीक है, एंड दैट यू नो, एक्चुअली ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है. ओके, लैंग्वेज प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन आवर लाइफ. ओके, इफ आई आस्क यू हु इज योर फेवरेट पर्सन, ओके, तो ऑफकोर्स यू विल से समवन्स नेम हुम यू लाइक मोस्ट, एंड यू लाइक हिम और हर बिकॉज he or she speaks very well with you. So speaking, of course, language plays the vital role in our life. Okay, so you be anything in your future, that doesn't matter what you want to be, but language to kaam aayega hi. Language will not leave you. So that's why, for the sake of that, you must attempt these questions with full sincerity. Okay. So shall I show you the answers? What do you say? Okay, I need to show the answer because time is over now. I have given. You know, sufficient time to solve. Okay, so now be ready to check your answers, and you can share your marks. Well, so yes, first answer is, so the question it was, do not share any personal information in social media, said our computer teacher. Okay, so it is a piece of advice, so we can use advised. Our computer teacher advised us not to share any personal information in social media. So yes, if you have written like this, give yourself one mark. At the place of advised, if you have written informed or instructed, then okay, no problem. You know, your answer is correct, but the appropriate answer. So there is a, you know, little bit difference between correct answer and appropriate answer. If you ask the appropriate answer, yes, this is it. So this is a, you know, you can say advice. एक आपके computer teacher ने आपको advice दिया कि do not share any personal information in social media. Clear? Now question number two. The coach said to his team, I will have appointed a physical trainer to make you all fit. So the answer is, the coach informed his team that he would have appointed a physical trainer to make them all fit. ठीक है, यहाँ पर I hope you don't have done any mistake. You को आपने them किया होगा, I hope so. है ना पर, और will have को would have. Okay, so these are the changes we have to take care of. Next, question number three, it was indirect to direct. Our sports teacher informed us that we were playing nicely that day. So the direct speech would be our sports. अच्छा, यहाँ पर teacher नहीं लिखा, ओहो. स्पोर्ट्स टीचर यहाँ आ जाएगा बेटा, इसको ठीक कर लो, जस्ट अ मिनट, मैं ही ठीक कर देता हूँ, एक मिनट ना. होल्ड ऑन माय डियर स्टूडेंट्स. ओके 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 ओके, नाउ इट इज करेक्टेड. Our sports teacher said,
यू आर प्लेइंग नाइसली दिस डे. तो यहाँ पर यू नीड टू बी वेरी मच केयरफुल, थोड़ा सा गलती आपको प्रॉब्लम कर सकता है. यहाँ पर वी का क्या हो जाएगा, यू, क्योंकि स्पोर्ट्स टीचर हमको बोल रहे हैं ना, हमको बोल रहे हैं तुम लोग बहुत बढ़िया खेल रहे हो आज. यहाँ पर वार प्लेइंग है तो पास्ट कंटिन्यूअस है, पास्ट कंटिन्यूअस को किस में बदलना होगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में. सो यू आर प्लेइंग नाइसली दैट डे का क्या करना है हमको, दिस डे. तो ये जो चेंजेस है, माइन्यूट चेंज है, यू नीड टू बी वेरी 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 केयरफुल, नहीं तो एक मार्क्स कट जाएगा, है ना. ओके, गॉट इट. प्लीज गिव मी अ वोकल रिस्पॉन्स. डू यू हैव अंडरस्टूड? यस सर. एक ही यस मिलता है. यस सर. है तुम लोग डम्ब हो क्या, डीप एंड डम्ब? दो लोगों का यस आया, बाकी लोग भाई समझ में आ रहा है कि नहीं बताओ एक बार, टेल मी. यस सर. एग्जाम में ऐसा आएगा तो सॉल्व हो जाएगा ना. बाय द वे, फॉर योर क्या बोलना चाहिए, कन्वीनियंस, यू विल गेट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन. सो दैट इज अ नाइस थिंग फॉर यू. फिर भी आपको रूल तो पता होना चाहिए ना. अगर रूल्स नहीं पता है तो यू विल चूज द रॉन्ग ऑप्शन एंड ऑफ कोर्स आई विल हैव टू कट वन मार्क. ठीक है. ओके, सो नाउ क्वेश्चन नंबर फोर्थ एंड फिफ्थ. सो बी रेडी. यस, क्वेश्चन नंबर फोर्थ. माय फादर सेड टू मी, व्हाट आर यू गोइंग टू प्रिपेयर विद दिस कार्डबोर्ड? सो द राइट आंसर विल बी, माय फादर वांटेड टू नो दैट व्हाट आई वाज गोइंग टू प्रिपेयर विद दैट कार्डबोर्ड. ठीक है. सो दिस का क्या करना है, दैट, और आर यू गोइंग को क्या करना है, व्हाट आई वाज गोइंग टू. तो यहाँ पर आपको हेल्पिंग वर्ब का बहुत ध्यान देना है. यहाँ पर भले आर यू था लेकिन यहाँ पर क्या हो जाएगा, आई वॉज, क्योंकि यू को आई करना होता है, यू नो दैट. सो माई फादर वॉन्टेड टू नो दैट वॉट आई वॉज गोइंग टू प्रिपेयर विद दैट कार्डबोर्ड. ओके, नाउ लास्ट वन, दैट वॉज इम्पेरेटिव सेंटेंस. प्लीज गिव मी द मेडिसिन फ्रॉम द ड्रॉअर. द पेशेंट सेड, द पेशेंट रिक्वेस्टेड मी टू गिव हिम द मेडिसिन फ्रॉम द ड्रॉअर. अच्छा, ये वाला सीन आपको इस लेवल में आके सोचना होगा, समझना होगा. यहाँ पर कहीं भी मेंशन नहीं है कि मुझे रिक्वेस्ट करी, लेकिन भाई किसी ना किसी को तो रिक्वेस्ट करी होगी. इम्पेरेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट हिडन होता है ना. तो यहाँ पर अगर आप ऐसा लिखते हो कि इफ यू राइट द पेशेंट रिक्वेस्टेड द डॉक्टर, रिक्वेस्टेड द नर्स, रिक्वेस्टेड द मैन, या फिर रिक्वेस्टेड हिज हस्बैंड, सॉरी हिज हस्बैंड कैसे होगा, हर हस्बैंड, तो भी चलेगा. द पेशेंट रिक्वेस्टेड द डॉक्टर टू गिव द ड्रॉअर, वो भी चल करेक्ट है. तो यहाँ पर आप मी भी यूज कर सकते हो, या कोई इमेजिनेशन इमेजिन कर लो कि वो पेशेंट बेड पे लेटा हुआ है और किसी से पूछ रहा है. किससे पूछ रहा है, दैट इज नॉट गिवन, यू कैन इमेजिन एनी वन. ओके, नाउ आई थिंक यू हैव corrected your answers, and those who have written correctly, okay, a big round of applause. आज applause कर देते हैं, मतलब मैं थोड़ी देर बाद भेज दूंगा applause. और अब हम क्या करेंगे, पहले तो PPT में देख लेते हैं how the questions will be in periodic test or in the final exam. Okay, ready? Okay. So you will get this type of question. So the question is, see here, you need to understand ki hame kaun sa option select karna hai. Ab jaise ki ye question ye hai ki the mayor of our city said please keep your surrounding clean. To inverted comma hai, matlab bhaiya ye kya hai, ye direct hai, humko isko indirect karna hai. Char option diya hai, a b c d, aap mujhe batao कौन सा करेक्ट है. तेजस्वत, जस्ट मिनट,
दो क्वेश्चन जो है मैंने ऐसे ही पीपीटी में किया है, इसके बाद आपको गूगल फॉर्म का लिंक मिलेगा, जस्ट वेट. फर्स्ट यू टेल मी विच ऑप्शन इज करेक्ट, ए बी सी डी. ठीक है, टेल मी द राइट ऑप्शन, यू कैन सेंड इट थ्रू चैट बॉक्स. सो पहला जो ऑप्शन है, द मेयर ऑफ आर सिटी ऑर्डर्ड अस टू कीप आर सराउंडिंग क्लीन. सेकेंड ऑप्शन, द मेयर ऑफ आर सिटी रिक्वेस्टेड अस टू केप्ट आर सराउंडिंग क्लीन. थर्ड ऑप्शन है, द मेयर ऑफ आर सिटी रिक्वेस्टेड अस टू कीप आर सराउंडिंग क्लीन. एंड डी क्या है भाई, द मेयर ऑफ आर सिटी रिक्वेस्टेड अस टू कीप आर सराउंडिंग क्लीन. ठीक है, सो सर सी एंड डी आर सेम. नो, आई न्यू दैट यू विल बी कंफ्यूज्ड. एक चेंज है सर, आवर एंड योर. यस सर, आई न्यू दैट यू विल बी कंफ्यूज्ड, बट चलो कुछ लोग कंफ्यूज नहीं हुए हैं. तो बताओ सही ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी. बी सर, बी एंड डी आर सेम. नहीं बेटा, कुछ ना कुछ बदलेट और कीप. करेक्ट करेक्ट, क्या बात, ऑप्शन डी सर. डी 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 सर. देखता हूँ कितने लोग, ऑप्शन डी. ओके, प्रखर डी, कृषिका डी, हरित डी, गौरव डी. अच्छा कृषिका बी बोल रही है. तेजस्वत डी. अच्छा हाँ, अच्छा तेजस्वत, यू आर आस्किंग द मार्क ऑफ एनरिचमेंट. यस सर. हाँ कुछ ईमेल सर, यू सेड विल नॉट गेट द आंसर आफ्टर गिविंग टेस्ट, विल गेट द आंसर in the email after. Yes, yes, yes. Many of you know, many of your students have got actually, but in few email IDs the mark is not sent. Don't worry, you just ask me in WhatsApp, I will tell you. Okay. Yes sir. Okay, so Devi aur Sajjano, कुछ लोगों ने डी बताया, कुछ लोगों ने सी बताया. मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो है वो डी के तरफ जा रहे हैं. तो देखते हैं सही आंसर क्या है. इन द नेक्स्ट स्लाइड द करेक्ट आंसर विल बी इन ग्रीन कलर. लेट मी सी कौन सा ऑप्शन ग्रीन कलर का हो जाता है. ओके यस, सो जिन्होंने डी आंसर दिया, ऑफ कोर्स यू कैन पैट योरसेल्फ, शाबाशी दे दो भाई, तुम्हारा आंसर सही है. तो यहाँ पर ये सब गलत क्यों है, इसका रीजन मुझे बताने की जरूरत है या आप समझ गए हो, एक बार बताओ मुझे भाई. ये तीनों गलत है. हरित, यू वांट टू एक्सप्लेन सर. मे आई सर? यस, हु आस्क्ड मे आई सर? गौरव. हाँ यस गौरव, टेल मी व्हाई इट इज रॉन्ग. एंड सी ऑप्शन, इट इज गिवन योर and the city is not a particular is not of a particular person. हाँ तो yes, ये तो कट गया. अब वैसे भी active voice में your था, तो इसमें भी your नहीं हो सकता है ना. okay next, B क्यों गलत है sir? kept वो past tense आ रहा है, इसे present tense में रखना है ना. yes, after two preposition we always use बेस फॉर्म ऑफ वर्ब. वेरी गुड. और ए क्यों गलत है? यहाँ तो ये भी ठीक है, कीप है, आर है, दोनों सही. सर ऑर्डर्ड, सर ऑर्डर्ड, दैट मींस आल्सो दैट ही इज द सुपीरियर ऑफ अस, बट वी ऑल आर इक्वल इन टर्म्स ऑफ द गवर्नमेंट. एंड बाय द वे एज अ सिटीजन, एज अ सिटीजन. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. एंड ऑफ कोर्स यू कैन सी हियर इट इज प्लीज. तो भाई ऑर्डर देते टाइम कोई प्लीज थोड़ी ना बोलता है ना, ये भी एक आपका पॉइंट होता है. ओके सो यस माय डियर स्टूडेंट्स, यू हैव अंडरस्टूड आई होप सो. और एक है बस, इसके बाद गूगल फॉर्म का लिंक मिलेगा. ये क्वेश्चन नंबर टू, आई हैव बीन वर्किंग इन दिस ऑर्फेनेज. ऑर्फेनेज का पता है आपको, फॉर 5 years सेड द लेडी. So four options are there. First option, the lady told that she had been working in that orphanage for 5 years. Second option hai,
The lady told that I had been working in that orphanage for 5 years. See kya bol raha hai? The lady said she has been working in the orphanage for 5 years. And D, the lady told that she had been working in this orphanage for 5 years. So, matlab options na same same lagta hai, lekin reported speech mein. इसीलिए आपको बड़े ध्यान से ये सॉल्व करना है. अरे बाप रे, 10 मिनट बचा है, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा. सर ऑप्शन डी. ऑप्शन डी, आर यू श्योर? यस सर. बाकी लोग यस, व्हाट is the answer from everyone, please. Sir, A. Chat box. Sir, option C. Sir, A. अरे बाप रे, आज तो बड़ा मिक्स आंसर आ रहा है इसका. A, C, Sir, option A. Option? C, C. A. अच्छा, साक्षी saying option A. Okay. Harit is also saying option A. कुछ लोग C भी बोल रहे हैं. Prakhar A, Bhavik A. बाकी लोग keep answering fast fast. C, option C. Option C, okay. Option D. Option D. चलो, मतलब इस तरह के questions आपको confuse कर सकता है, तो मतलब मैं ऐसा question ना दूं, है ना, क्या बोलते हो? Yes sir, मतलब अरे अरे बेटा, यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड फॉर यू नो आईएएस आईपीएस, ना कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम में भी ये सब पूछते हैं, यू नो इंग्लिश से ये सब रहता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो यूपीएससी या पीएससी में, वहां तो इससे भी खतरनाक खतरनाक क्वेश्चन रहते हैं. ये तो फिर भी इजी है. चलो, ओके, सो नाउ लेट अस नो व्हाट इज द राइट आंसर. So yes, of course, those who have said or sent that A is right option, sorry, my dear students, the right answer is, because yes, congratulations, the right answer is A. So jin logon ne B, C, or D kaha, unka galat hai. Kyun galat hai, mujhe kaun explain kar sakta hai? Chalo. अभी गौरव ने एक्सप्लेन किया. सर ए क्यों करेक्ट है, एक्सप्लेन कर दूं? हाँ, ए जो है राइट आंसर है. सर वो एक्सप्लेन कर दूं क्यों करेक्ट है? हाँ, यू कैन सेंड, बट आई वांट टू लिसन फ्रॉम. यस गर्ल्स, वेयर आर यू? साक्षी, यू सेड ए इज राइट आंसर, व्हाई बी सी डी रॉन्ग? सर बिकॉज in option B there is written I. And in option C, in option C there was written said, it should be told. Actually ye utna problematic nahi hai, main funda to ye hai, theek hai, sirf bahut bada issue nahi rehta hai, chalta hai, lekin ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि आप प्रेजेंट परफेक्ट को प्रेजेंट परफेक्ट ही नहीं रख सकते ना. यहाँ पर ये प्रेजेंट परफेक्ट है, हैव बीन, और हैज बीन भी प्रेजेंट है, तो प्रेजेंट परफेक्ट नॉट पॉसिबल. प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट में बदलना है. ठीक, और डी में क्या प्रॉब्लम है? डी में मिनट दिस, हाँ, मैं सब कुछ सही चल रहा था. The lady told that she had been working in, फिर एक गड़बड़ हो गया यहाँ पर. ठीक है, so मेरे प्यारे प्यारे होनहार बच्चे, इस तरह के छोटा मोटा चीज ध्यान से अभी नहीं देखोगे तो एग्जाम में प्रॉब्लम होगा. ओके, नाउ बी रेडी टू गेट द लिंक. आई एम गोइंग टू शेयर द लिंक. 54 हो गया टाइम. हाँ बेटा, बस अभी आपको मैं लिंक शेयर कर रहा हूँ, उसको आप सबमिट करो ना, क्या दिक्कत है? क्लास ओवर हो जाएगा तो भी दिक्कत नहीं, वो तो लिंक है. सर पीटी 2 का वो भी तो डिस्कस करना है सिलेबस.
हाँ बेटा कर रहा हूँ उसको ही करो. ओके फर्स्ट यू गेट द लिंक. ए लेट इट बी एवरीबडी पेस्ट सेंड. ओके सो चेक योर चैट चैट बॉक्स द लिंक इज सेंड है ना. Okay, so all of you have got. Give me a response, please. Sir, in this what? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, Harit, you are saying something. Sir, in this what we have to do? Click on the link and you will get 5 questions like this. We have done in PPT. सर वे टू चेंज द स्पीच. हाँ जैसे भी पावर पीपीटी में आप किए ना सेम इन द सेम वे यू हैव द राइट ऑप्शन. अब उसमें मेंशन नहीं सर कि आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट करना है कि इनडायरेक्ट से डायरेक्ट करना है. वो आपको क्वेश्चन को देख के समझना है. ओके यू नीड टू अंडरस्टैंड कि व्हाट यू हैव. ओके सर. हाँ ओके आई थिंक द थिंग इज क्लियर नाउ. ओके एज आई सेड आई विल टेल यू the syllabus so you can see or you can take screenshot. वैसे भी आपको बहुत जल्द मिलने वाला है. ठीक है syllabus and blueprint you can see visible. Yes sir. I hope it is visible. So section A section B section C 10 10 20 40 marks के ऊपर होगा PT2. चैप्टर्स क्या क्या आ रहे हैं. बिहाइव से पैकिंग रीच फॉर द टॉप और पोएम जो है ऑन किलिंग ट्री. मोमेंट से आ रहा है वेदरिंग द स्टॉर्म इन एयर समर. एक ही चैप्टर आ रहा है मोमेंट से. और ग्रामर में है टेंस सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड एंड रिपोर्टेड स्पीच. टेंस सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड पहले पढ़ा दिया गया है. रिपोर्टेड स्पीच कंप्लीट हो गया. तो PT2 का सिलेबस कंप्लीट है. आपको बस तैयारी शुरू करना है. ठीक है और गूगल फॉर्म वाला काम अभी कर सकते हो आप. करके सेंड कर दो. ओके डन. यस सर. 20 मार्क्स यू नो सब्जेक्टिव एंड 20 मार्क्स ऑब्जेक्टिव. पांच दस पंद्रह हाँ लगभग 50-50 का रेशियो तो है. ओके ओके सो बाय सी यू टुमारो. टुमारो तो नहीं टुमारो संडे है. डे आफ्टर टुमारो. एंड दोस थैंक यू सर. नोट्स काइंडली सेंड द नोट्स जितना जल्दी हो सके. ठीक है ओके. एंड राघव को शायद आंसर जानना है तो सॉरी मार्क्स जानना है तो राघव मुझे एक व्हाट्सएप मैसेज करो मैं तुम्हें बताऊं. ओके गुड डे माय डियर स्टूडेंट्स. बाय सी यू.